हम लोग जब यहाँ इसमें रहते थे DRC नंबर क्वार्टर में, तब एक चिड़ी का जोड़ा है, चिड़ियों के एक जोड़े को हम कड़े पर बैठे देखा करते थे। और सामान्यतया बच्चों का ये प्रश्न रहता था कि ये दिन भर कहाँ रहते हैं और रात में क्या करते हैं। मैंने एक कविता में बच्चों के नाम ये लिखने की कोशिश की है कि ये लोग भी ऐसी तरह की बातें करते हैं जिस तरह की बातें हम लोग किया करते हैं। बालकों की कविता है और यहाँ केवल नगर में लिखी है, इसलिए यहाँ से मैं आज का एक काव्य पाठ आरम्भ करता हूँ। बच्चों को शायद अच्छा आनंद आए। देखो, चढ़ो चढ़ी सु यूं बोलो बैठ पटेलन बात करा, चढ़ो चढ़ी सु यूं बोलो बैठ पटेलन बात करा, बैठ पटेलन बात, लांबी पार्टी हमारे यहाँ कहते हैं राजस्थानी में खेत को, बैठ पटेलन बात करा। अब के लांबी पार्टी में तो 8 मणिया का काटेगा। अब के खेत खलियान की बातें हो रही है। अब के लांबी पार्टी में तो 8 मणिया का काटेगा, आधा आधो ले आधा आपन दोनों बांटेगा, आधा आधो ले आधा आपन दोनों बांटेगा। महंगाई को आयो जमानो बैठा बैठा ठाट करा, चढ़ो चढ़ी सु यूं बोलो बैठ पटेलन बात करा, बैठ पटेलन बात करा, बैठ। और खेती बाड़ी के साथ साथ जो उनके घर में जानवर है पालतू, उन पर एक छंद है, भूरी पाडी क्या बन से दूधासों हांडिया भर देगी, भूरी पाडी क्या बन से दूधासों हांडिया भर देगी, मारी या भूरी पाडी पाड्या पर पाड्या कर देगी, मारी या भूरी पाडी पाड्या पर पाड्या कर देगी। दूध और घी पीवर खावा जब मोछा पे हाथ धरा, चढ़ो चढ़ी सु यूं बोलो बैठ पटेला। सामान्यतया जिस तरह पुरुष महिलाओं से चापलूसी के स्वर में बात करते हैं, एक छंद है अंतिम जो इसी तरह की चापलूसी को द्योतक है, वो दिखाता है। अब कह 10 वारा तू बढ़िया बढ़िया साड़िया ला दूंगू, अब कह 10 वारा तू बढ़िया बढ़िया साड़िया ला दूंगू, लाल मसूरों को टाको ला ला कर घड़िया लगा दूंगू, लाल मसूरों को टाको ला ला कर घड़िया लगा दूंगू। जीवो मरगो दुनियादारी आपन दोनों साथ करा, चढ़ो चढ़ी तू यूं बोलो बैठ पटेलन बात करा, चढ़ो चढ़ी तू यूं बोलो बैठ पटेलन बात। और इसी तरह एक और कविता, ये पक्षियों पर एक कविता थी, एक कविता है पशुओं पर। सुनिए, दो छंद है अच्छे मीठे। दिन ढलते ढलते दिन ढलते ढलते दिन ढलते ढलते गधों की देखी अमीरी अमीरी भैया, दिन ढलते जंग देखें, दिन ढलते ढलते गधों की देखी अमीरी अमीरी भैया, दिन ढलते ढलते दिन ढलते ढलते। गधे ने गधे से कहा गधे भाई मौसम कैसा बीता, गधे ने गधे से कहा कि किला तारागढ़ का जीता, गधे ने गधे से कहा गधे भाई मौसम कैसा बीता, गधे ने गधे से कहा कि किला तारागढ़ का। और पूरा देखें, किंतु न मिल पाई अब तक भी हमको तन पर खादी, किंतु न मिल पाई अब तक भी हमको तन पर खादी। चंबल तट से सुख महलों तक चरने की आजादी, चंबल तट से गधे ने गधे से कहा गधे भाई मौसम कैसा बीता, गधे ने गधे से कहा कि किला तारागढ़ का जीता, किंतु न मिल पाई अब तक भी हमको तन पर खादी। चंबल तक से सुख महलों तक चरने की आजादी, घोड़े चरते हैं अब भी पंजीरी पंजीरी भैया, दिन ढलते ढलते दिन ढलते ढलते गधों की देखी अमीरी अमीरी भई। और एक दूसरा और हम तुम्हें छंद देखें, गधे ने गधे से पूछा छपे नहीं अपने किस्से सच्चे, गधे ने गधे से पूछा छपे नहीं अपने किस्से सच्चे,
गधे ने गधे से कहा कि चुप रहे अरे गधे के बच्चे। गधे ने गधे से कहा छपे नहीं अपने किस्से सच्चे। गधे ने गधे से कहा कि चुप रहे अरे गधे के बच्चे। कि चंद आदमी कुछ लोगों को गधा बतलाते हैं। चंद आदमी कुछ लोगों को गधा बतलाते हैं। यानी इंसानों में भी गधे पाए जाते हैं। यानी इंसानों में भी गधे पाए जाते हैं। उनके छपते हैं किस्से वजीरी वजीरी भैया। दिन ढलते ढलते दिन ढलते ढलते गधों की देखी अमीरी अमीरी भैया। दिन ढलते ढलते दिन ढलते ढलते दिन ढलते। क्योंकि ये मौसम का राग है, इस मौसम के राग में एक गाली सुने। ये गाली पिछली होली पर मैंने लिखी थी। यहाँ होली पर मैं आने का मूड बनाकर बैठा लेकिन आ नहीं पाया। ये गाली मैंने अपने कुछ मित्रों के नाम प्रेषित की है, कुछ मित्रों के नाम लिखी है, सुनिएगा। समुधी को समझने गारी सुनाए। समुधी को आधुनिक गारी। समुधी को समझने गारी सुनाए। ए गारी सुनाए रे गारी सुनाए। समुधी को समझने गारी सुन। कैसी गाली? तुम बन जाओ और हम बन जाएं। तुम बन जाओ नेता और हम बन जाएं वोटर। तुम बन जाओ नेता और हम बन जाएं वोटर। हमरे गांव डोलो तुम लई लई के मोटर। हमरे गांव डोलो तुम लई लई के मोटर। वोटों की भीख आप मांगते रहो हम ठेंगा दिखाएं। समधी को समझने गारी सुनाएं। समधी को समझने तुम बन जाओ नेता और हम बन जाए वोटर। हमरे गांव डोलो तुम लई लई के मोटर। वोटों की भीख आप मांगते रहो हम ठेंगा दिखाएं। समधी को समझने गारी सुनाए। समधी को समझने गारी सुनाए। गारी सुनाए रे गारी सुनाए समधी को। और एक और गाली देखें क्या? हम बन जाएं और तुम बन जाओ। हम बन जाएं मंत्री और तुम बन जाओ चमचा। हम बन जाएं मंत्री और तुम बन जाओ चमचा। हमरे आस पास फिरो लई लई के गमछा। हमरे आस पास फिरो लई लई के गमछा। सर्किट हाउस में हम लंच डिनर लें आप भूखे सो जाएं। समधी को समझने गारी सुनाए। समधी को समझने गारी गारी सुनाए रे गारी सुनाए। समधी को समझ। और इस आपके यहाँ के लायक एक सुनिए कि तुम बन जाओ अफसर और हम बन जाए बाबू। तुम बन जाओ अफसर और हम बन जाए बाबू। हमरे ऊपर तुम तो रख न सको काबू। हमरे ऊपर तुम तो रख न सको काबू। दफ्तर के टाइम कॉलोनी में जाके पप्पू को सुलाएं। समधी को समझने गारी सुनाएं। समधी को तुम बन जाओ अफसर और हम बन जाए बाबू। तुम बन जाओ अफसर और हम बन जाए बाबू। हम बन जाओ अफसर और हम बन जाए बाबू। हमरे ऊपर तो तुम रख न सको काबू। दफ्तर के टाइम कॉलोनी में जाके पप्पू को सुलाएं। समधी को समझने गारी सुनाए। हे गारी सुनाए रे गारी सुनाए। समधी को समझने गारी सुनाए। समधी को समझने गारी सुनाए। समधी को। और जब भी हम लोग ये मौसम देखते हैं आज के समय का, तब मौसम के लायक कुछ कहते हैं। उसमें से एक गीत देखें। गीत राजस्थानी में है कि झुक झुक आया बादल
सरवरिया की पाल, झुक झुक आया बादल, सरवरिया की पाल, खुल गयो उगणी आड़ी सू खुल, उगणी पूरब खुल गयो, उगणी आड़ी सू खुल गयो, हर पुरवैया को जाल, लुल लुल आया बादल, सरवरिया की पाल, झुक झुक आया बादल, सरवरिया की पाल। और बरसात में क्या होता है कि डूंगर ऊपर डूंगरी, डूंगर में झरना झरता, पहाड़ पर पहाड़ी, डूंगर ऊपर डूंगरी, डूंगर में झरना झरता रे, आ बालू में बादला घाटिया की झोला भरता, आकाशा का ढोल नगारा धरती पर पग धरता, आकाशा का ढोल नगारा धरती पर पग धरता, मोर उगेरे मांड पपैया टेर मेघ मलार, लुल लुल आया बादल, सरवरिया की पाल, झुक झुक। और हमारी तरफ के गांव का एक दृश्य देखें तो ढोल लकड़ा पर थाप पड़े और झांझ मंजीरा जागे। गाने का मौसम सबसे ज्यादा बरसात में आता है। ढोल लकड़ा पर थाप पड़े और झांझ मंजीरा जागे, पटवारा की पोल पे जब एक मझल झड़ लागे, गीता का गेला पे नीली घोड़ी हालो भागे, गीता का गेला पे नीली घोड़ी हालो भागे, तेजा जी की ताना छूटे अलगो जागरनार, लुल लुल आया बादल पीछो लारी। और एक अंतिम छंद है कि राजो इंदर, प्रणय का दृश्य, प्यार का दृश्य इस मौसम का, राजो इंदर बादल्या पर धनक सुरंजो खाच, राजो इंदर बादल्या पर धनक सुरंजो खाच, ओला त्यासू टप क्या अक्षर बेल आंगना बाच, ओला तीसू टप क्या आखर बेल आंगना बाचे, गांव गराले गोड्या ठुमक्या दे दे छतरिया नाचे, गांव गराले गोड्या ठुमक्या दे दे छतरिया नाचे, धरती रानी करती अंबर राजा की मनवार, लुल लुल आया बादल, सरवरिया की पाल, खुल गयो उगणी आड़ी सो खुल गयो, हर पुरवैया को जाल, लुल लुल आया बादल पीछो लारी पाल, झुक झुक आया बादल, सरवरिया की पाल, सरवरिया की। और इसी क्रम में एक छंद सुने। जब मुझे पुरस्कार मिला साहित्य अकादमी का, तब कई लोगों ने मुझसे कहा कि भाई आप बहुत अच्छा लिखते हैं। मैंने 4 पंक्तियां उनको कहीं इसी तरह की एक बैठक में। शायरों को सलाम मिले ना मिले, शायरों को सलाम मिले ना मिले, शायरी को इनाम मिले ना मिले, शायरी को इनाम मिले ना मिले, आज की शाम हमको सुनो गौर से, क्या पता कल ये शाम मिले ना मिले, क्या पता कल ये शाम मिले ना मिले, क्या पता कल ये शाम। और नाम जब भी तुम्हारा आया शाम हो गई, नाम जब भी तुम्हारा आया शाम हो गई, कई सागरों की प्यास एक जाम हो गई, कई सागरों की प्यास एक जाम हो गई, शाम राधा से मिलके राधे श्याम हो गए, श्याम राधा से मिलके राधे श्याम हो गए, और बांसुरी बेचारी बदनाम हो गई, और बांसुरी बेचारी बदनाम हो गई। और ट्रेजेडी पर एक छंद सुने, किस किस तरह की ट्रेजेडी। लिख के तुमने हाथ पर हमारा नाम घिस दिया, मिटा दिया, लिख के तुमने हाथ पर हमारा नाम घिस दिया, और सूर्य जैसे बदरिया ने सरे शाम घिस दिया, सूर्य जैसे बदरिया ने सरे शाम घिस दिया, हमने चांद कह के तुमको आसमान दे दिया, प्यार के लिए
लिख के तुमने हाथ पर हमारा नाम घिस दिया, सूर्य जैसे बदरिया ने सरे शाम घिस दिया। हमने चांद कह के तुमको आसमान दे दिया, तुमने भैया कह के हमको सरे आम घिस दिया, तुमने भैया कह के हमको सरे आम घिस दिया। और इसी तरह का प्यार भरा गीत है। नाम तुम्हारा लिखा मेघ ने, नाम तुम्हारा लिखा मेघ ने किसी झील के दर्पण में, नाम तुम्हारा लिखा मेघ ने किसी झील के दर्पण में। मन गाने लगा मल्हार, मन गाने लगा मल्हार, नाम तुम्हारा लिखा मेघ। किस तरह गाती गाती भोली तितली लजाती सकुचाती कलियों की गलियों में डोली, बागों में कोयल ने गजल कोई भोपाली में पंचम सुर से बोली। गाती गाती भोली तितली लजाती सकुचाती कलियों की गलियों में डोली, बागों में कोयल ने गजल कोई भोपाली में पंचम सुर से बोली। पहले कभी भी ऐसा नहीं था, जैसा अभी है वैसा नहीं था। नाम तुम्हारा लिखा मोर ने, नाम तुम्हारा लिखा मोर ने वधु के मेहंदी अंकन में, नाम तुम्हारा लिखा मोर ने वधु के मेहंदी अंकन में। हर अश्रु बना अभिसार, नाम तुम्हारा लिखा मेघ ने किसी झील के दर्पण में। मन गाने। और दूसरा और अंतिम छंद का है गीता। ऐसी निर्भय निश्चल न थी नजर के जो कागज की नैया, पहले न आई बनठन पन घट पर पुलकित मन पुरवैया। ऐसी निर्भय निश्चल न थी नजर के जो कागज की नैया, पहले न आई बनठन पन घट पर पुलकित मन पुरवैया। पहले कभी भी ऐसा नहीं था, जैसा अभी है वैसा नहीं था। जब नाम तुम्हारा लिखा हंस ने नीलांबर अभिनंदन में, नाम तुम्हारा लिखा हंस ने नीलांबर अभिनंदन में। मन उड़ गया पंख पसार, नाम तुम्हारा लिखा मेघ ने किसी झील के दर्पण में। मन गाने लगा मल्हार, सुनो जी नाम तुम्हारा लिखा, अरे जी नाम तुम्हारा लिखा, अजीहा नाम तुम्हारा लिखा। जो बच्चे लोग बैठे हैं उनकी तबीयत के लिए एक गीत सुने। गीत में मैंने हारोती के कुछ मुहावरों का प्रयोग किया है। ये जो मुहावरे हैं वो समय समय पर हमारे यहाँ बोले जाते हैं, कहे जाते हैं, और इन मुहावरों का प्रयोग गीत में भी किया जा सकता है किसी अच्छे तरीके से। इसका एक बहुत छोटा सा उदाहरण इस गीत में देखें, खास करके बच्चों के लिए थोड़ा सा आनंददायक होगा, क्योंकि मुहावरे हैं, लोकोक्तियां हैं। सुनिए। जिस आदमी की जो आदत पड़ जाती है वो उसे नहीं छोड़ पाता। मान लीजिए भार्गव साहब की एक्टिंग करने की आदत पड़ गई, तो भाभी जी के सामने भी एक्टिंग करेंगे, और बाजार में हो कहीं भी हो वो लोग एक्टिंग जरूर करेंगे। गाने वाला कोई भी आदमी होगा वो गाने को नहीं छोड़ सकता। कविता करने वाला हम मुझ जैसा कोई गरीब आदमी होगा कविता को नहीं छोड़, श्रोता मर जाओ बुलाए पर वो कविता न छोड़ सके। एक गीत देखें। समंदर सूख जाता रो, समंदर सूख जाता रो, छोड़ दे उत्तर ध्रुव तारो। खांड भी तज दे भलाई मिठास, नींबू तज दे भलाई खटाई, पण नकटो न तजे नकटाई, नकटो न तजे नकटाई। समंदर सूख जाता रो, छोड़ दे उत्तर ध्रुव तारो। खांड भी
तज दे भलाई मिठास, लींबू तज दे भलाई खचाई, पण नकटो है न तजे नकटाई, नकटो न। लोकोक्तियों का एक प्रयोग देखें व्यंग रूप में। कौन कौन नकटा? सोम मंजर सहसम काण्यू जी के ऊपर है चकताण्यू, चकताण्यू करे पुकार गंजा को ताबेदार। सोम मंजर सहसम काण्यू जी के ऊपर है चकताण्यू, चकताण्यू करे पुकार गंजा को ताबेदार। ताबेदार राज की बोले जी बोले वो सांकल खोले, नकटो ऊंचे सबसू ऊंचे चाले तो सारो जग डोले। छोड़ दे खोटा करम कुकर्म, तिरिया छोड़ दे हट धर्मी, एक गण को छोड़े सारो गांव, गरीब की जोरू न भो जाई, पण नकटो न तजे नकटाई, नकटो न तजे नकटाई। नकटा कौन कौन? इस पर एक छंद देखें। और छंद आज के राजनीतिक परिवेश में, ने तो चल जा देर तसल्ली, अफसर चल जा लेहर रुपल्ली, जहाँ जहाँ का दल्ली छकटा से वह सब नकटा ही नकटा से। ने तो चल जा देर तसल्ली, अफसर चल जा लेहर रुपल्ली, जहाँ जहाँ का दिल्ली चकटा से वह सब नकटा ही नकटा से। नकटी अब आगन धरती, चमचा चमची लोचा मरती, अब खुण खुण को मूछा खाचा, माँ भी काई कम नकटा छा, बरोबर पाप में पाप। ने तो चल जा देर तसल्ली, अफसर चल जा लेर रुपल्ली, जहाँ जहाँ का ऊंचा चकटा से वह सब नकटा ही नकटा से। नकटी या बहरागण धरती, चमचा चमची लोचा मरती, अब खुण खुण को मूछा खाचा, माँ भी काई कम नकटा छा, बरोबर पाप में पापी। न पण यार, नेता जब कोटा में आते हैं तो दो स्थान पर भाषण किया करते हैं, एक पीपली का वृक्ष और एक रामतलाई का मैदान। इन दोनों को ध्यान में रखते हुए ये लोकल गीत का अंतिम छंद कहने की कोशिश की है। बरोबर पाप में पापी, न पण आत्मा धापी, तो यहाँ की आत्मा डोलेगी, पीपल पीपल राम तलाई, पण नकटो न तजे नकटाई, हे नकटो न तजे नकटाई। समंदर सूख जा सारो, छोड़ दे उत्तर ध्रुव तारो, खांडवी तज दे भलाई मिठास, लींबू तज दे भलाई खचाई, पण नकटो रे न तजे नकटाई, है नकटो न तजे। और एक गीत और देखें हाड़ोती का। मेरे एक मित्र हैं कवि, बहुत मीठे और बहुत अच्छे हास्य कहते हैं, धनालाल सुमन उनका नाम है, और हास्य के अच्छे कवि हैं, बहुत अच्छे कवि हैं। उनको संबोधित करके उनके सम्मान में मैंने ये गीत कहने की कोशिश की है। गीत में कहीं कहीं आज के आधुनिक परिवेश में कुछ लोगों पर व्यंग है, लेकिन एक सहज गीत है, उनको समर्पित ये गीत आपको सुना रहा हूं। कि दीजे दीजे रे मालिका धन्ना लाल, हाथा में गजरो सोवर्ण, दीजे दीजे रे मालिका धन्ना लाल, हाथा में गजरो सोवर्ण, दीजे दीजे रे मालिका धन्ना लाल, हाथा में गजरो सो। महिलाओं में ईर्ष्या की बड़ी आदत रहती है, एक दूसरा से ईर्ष्या बहुत करे थे। वो ईर्ष्या पर एक छंद आप देखें कि गजरो पहर गली में जाऊं हिंस नहीं ये समाय, गजरो हूं से उमंग, गजरो पहर गली में जाऊं हिंस नहीं ये समाय, पण बल बहाली बड़ा मरे अर झट नजर लग जाए, गजरो पहर गली में जाऊं हिंस नहीं ये समाय रे, गजरो पहर गली में जाऊं हिंस नहीं ये समाय, तो बल बहाली बड़ा मरे और झट नजर लग जाए, जिसू राखू रे नैना में काजल घाल, हाथा में गजरो सोवणु, दीजे दीजे रे मालिका धन्ना लाल रे, दीजे दीजे रे मालिका धन्ना लाल, हाथा में गजरो सो। और एक वयस्कों के लिए छंद देखें,
बड़ा मधुर हमारे यहाँ एक लोकगीत गाया जाता है, उस लोकगीत पर इसकी पहली पंक्ति आधारित है। बनिए के पास आप जाओगे तो पूरी तरह लूट लेगा आपको। मेरी जात पर एक जंग है, कब जो लाई पीर सू घुंडिया की रेगी कान, कब जो लाई पीर सू घुंडिया की रेगी कान, दो तो छे पण दो लाबा को कदी न बैठो डान, कब जो लाई पीर सू घुंडिया की रेगी कान, दो तो छे पण दो लाबा को कदी न बैठो डान, दो घुंडिया में हो गयो बाणो माला माल, हाथा में गजरो सोवनो, दीजे दीजे रे मालिका धन लाल, हाथा में गजरो सोवनो। और अंतिम इसका छंद है कि गजरो पहर सेज में जाऊं, हरक हरक मन हर के रे, गजरो पहर महल में जाऊं, हरक हरक मन हर के, तो बाट बरर बागा कामाली कली कली ने नरखे, काजल हिंगलू सू रचपच हो जा गाल, हाथा में गजरो सोवनो, दीजे दीजे रे मालिका धन लाल रे, दीजे दीजे रे मालिका धन लाल, हाथा में गजरो सोवनो, गजरो सोवनो, गजरो सोवनो। इसी लय पर, इसी बैर पर एक और गीत देखें, थोड़ा साहित्यिक है लेकिन आप लोग सब संजीदा हैं, इसलिए आपके सबके प्रशंसा मिलेगी, आप सब उसे पसंद करेंगे। शाम का एक चित्र है, उस चित्र को ध्यान में रखते हुए ये गीत कहने की कोशिश की है। इन्हें चुप कराने से कोई फायदा नहीं था, अपन इन्हें आने से नहीं रोक पाए, मस्ती करने से थोड़ी रोक पाएंगे, हम भी ऐसे ही करते थे। हमारा स्वयं का भी बचपन ऐसा ही बीता, आपके सामने हम यहाँ बच्चे आए थे इस नगर में, और उस समय हम इतने उद्दंडी थे। गीत सुने किसी सिंदूरी संध्या के नाम एक गीत लिख देंगे हम, किसी सिंदूरी संध्या के नाम एक गीत लिख देंगे, लिख देंगे, लिख देंगे हम। शाम के वक्त कैसा है, शाम के वक्त में मिलन का वक्त होता है, और मिलन के समय प्रकृति की भी कई चीजें आपस में एक दूसरे से मिलती है। उस पर एक छंद कहने की कोशिश की है, लिख देंगे, लिख देंगे, लिख देंगे हम, गोधूली वेला में गोखुर से बातें कर, गोधूली वेला में गोखुर से बतिया कर, इठलाती अंबर तक जाएगी धूल, गोधूली वेला में गोखुर से बतिया कर, इठलाती अंबर तक जाएगी धूल, फूल फूल महकेगी, पात पात बहकेगी, धरती के कण कण पर छाएगी धूल, स्वरमय हो जाएगी, लय में खो जाएगी, झूमेगी, नाचेगी, गाएगी धूल, स्वरमय हो जाएगी, लय में खो जाएगी, झूमेगी, नाचेगी, गाएगी धूल, और छज्जे से ताकेगी घाम, एक गीत लिख देंगे हम, और छज्जे से ताकेगी घाम, एक गीत लिख देंगे हम, उसी शर्मीली संध्या के नाम, एक गीत लिख देंगे हम, किसी सिंदूरी संध्या के नाम, एक गीत लिख देंगे, लिख देंगे, लिख देंगे। दूसरा और आखिरी छंद है गीत का, कांधों पर हल धर कर हल धर धर लौटेंगे, मीलों तक गूंजेंगे भीलों के गीत, कांधों पर हल धर कर हल धर धर लौटेंगे, मीलों तक गूंजेंगे भीलों के गीत, अरुणिम छवि वाले मेघों की तरुणाई के, दर्पण सी निश्चल जल झीलों के गीत, अंगना के देहरी के तम के उजियारे के, दिन ढलते जलती कंदीलों के गीत, अंगना के देहरी के तम के उजियारे के, दिन ढलते जलती कंदीलों के गीत, जब घर घर में व्यापेंगे राम, एक गीत लिख देंगे हम, जब घर घर में व्यापेंगे राम, एक गीत लिख देंगे हम, उसी कर्पूरी संध्या के नाम, एक गीत लिख देंगे हम, किसी सिंदूरी संध्या के नाम, एक गीत लिख देंगे हम, किसी
सिंदूरी संध्या के नाम एक गीत लिख देंगे, लिख देंगे, लिख देंगे। और शाम पर एक और गीत है, किसी झील के किनारे नीम के तले, किसी झील के किनारे नीम के तले, नीम के तले बात प्रीत की चले, किसी झील के किनारे नीम के तले, नीम के तले बात प्रीत की चले, किसी झील के किनारे नीम के तले, किसी झील के किनारे नीम। कैसा मौसम हो, जहाँ बहक बहक बहती हो बावरी पवन, जहाँ बहक बहक बहती हो बावरी पवन, चुपके चुपके कुछ कहती हो बावरी पवन, जहाँ साँझ ढले रहती हो बावरी पवन, जहाँ साँझ ढले रहती हो बावरी पवन, जहाँ दिन मिला करे है रात से गले, उसी झील के किनारे नीम के तले, उसी झील के किनारे नीम के। और सांझ के वक्त क्या होता है कि जहाँ पंछियों से बस्तियों के द्वार सजे हों, जहाँ पंछियों से बस्तियों के द्वार सजे हों, जहाँ राहों में बाहों के हार सजे हों, जहाँ राहों में बाहों के हार सजे हों, जहाँ लोकगीतों के अंबार सजे हों, जहाँ चांद का दिया जगमगा कर जले, उसी झील के किनारे नीम के तले, हे नीम के तले बात प्रीत की चले, उसी झील के किनारे नीम के तले, उसी झील के किनारे नीम के तले, उसी झील के किनारे नीम के तले। और एक गीत जो मैंने यहां से जाने के कुछ दिनों बाद लिखा, मैं 1968 में मैंने छोड़ा ये उपनगर, और 1971-72 के आसपास ये गीत लिखा। लगातार हर स्थान पर इस गीत ने प्रशंसा अर्जित की। वो गीत मैं आपको सुना रहा हूं। हम लोगों ने एक युद्ध बांग्लादेश में पाकिस्तान के खिलाफ लड़ा। उस युद्ध में 14 दिन में हम लोग पूरे बांग्लादेश को आजाद करवा के, हम लोग यानी हिंदुस्तानी, पूरे बांग्लादेश को हमने आजाद करवाया पाकिस्तान से। और 14 दिन की वो ऐतिहासिक जो लड़ाई थी, उसमें हमारे शूरवीरों ने पूरा शौर्य दिखाया। वो लोग जब अपनी वीरता दिखाकर लौटे, जब उस जंग को जीत कर लौटे, जब उस युद्ध से लड़कर वापस आए, तब उनका सम्मान हम किस तरह से करें, ये बात मैंने इस गीत में कहने की कोशिश की है। बच्चों के लिए ये गीत शिक्षाप्रद है, बड़ों के लिए ये गीत उत्साहवर्धक, और साहित्यकारों के लिए सिर्फ एक विवरण मात्र, कुछ मीठे शब्दों में गीत सुने जो आए हैं जीतकर उन जवानों को समर्पित। उन जवानों का स्वागत हम कैसे करें। हमारे यहाँ ब्याह शादी के समय जो गीत गाए जाते हैं, उस गीत से चुराई हुई एक धुन का इस्तेमाल मैंने इस गीत में किया है। तो नरेंद्र भाई माफ करें, वो कहेंगे फलानी जगह से आपने ले लिया है। सुनिए। जीतो वीर जवान तीको खाड़ू रोली लाओ रे, खाड़ू यानी निकालो, टीका करो। जीतो वीर जवान तीको खाड़ू रोली लाओ रे, जीतो वीर जवान तीको काढ़ू रोली लाओ रे, भारत की संतान तोरण तोड़या घोड़या गाओ रे, जीतो वीर जवान। किस तरह से स्वागत करें? रोली मत लाओ सूरज तोड़ो गंगा जल में घोड़ो, रोली मत लाओ सूरज लाओ गंगा जल में घोड़ो, गुड़ लाओ मेरठ तू केरल देवो श्रीफल को गोड़ो, राता लच्छा रतलामी बंगाला को चावल घोलो, कश्मीरी के सरसों रंग जो वीरा को मूंडो घोड़ो, चढ़ जाओ आसमान, चढ़ जाओ आसमान,
तारा तोड़ो हार बनाओ रे, जीतो वीर जवान। को खाड़ू रोली लाओ रे, जीतो वीर जवान। अलग अलग स्थानों पर रहने वाले, अलग अलग जातियों के, अलग अलग धर्म के मानने वाले लोगों ने ये युद्ध मिलकर जीता है। एक एक आदमी का नाम उसके पूरे धर्म, पूरे संप्रदाय के प्रतीक मात्र से मैंने मानकर इस गीत में कहने की कोशिश की है। सुनिएगा, किसने ये लड़ाई जीती। गोपालो जीतो मंदिर में छेड़ो ऊंची तान रे, गोपालो जीतो मंदिर में छेड़ो ऊंची तान रे, जीतो बनता सिंह गुरु का गाओ सब गुणगान रे। अल्लाह नूरो जीतो ऊंची खींचो आज अजान रे, अल्लाह नूरो जीतो ऊंची खींचो आज अजान रे। पीटर जीतो सुनो पादरी जो दूनो सम्मान रे, गीता और कुरान, गीता और कुरान गुरबाणी पे फूल चढ़ाओ रे, जीतो वीर जवान। को काड़ू रोली लाओ, जीतो वीर जवान। आखिरी छंद जो इसको भी नाम समर्पित करके मैंने कहने की कोशिश की है, सुने। जामन थारा जाया ने आंचल को दूध चुकायो छे, जामन थारा जाया ने आंचल को दूध चुकायो छे। बैनर थारा वीरा ने राखी को मान बधायो छे, बहनर थारा वीरा ने राखी को मान बढ़ायो छे। बाबा थारा बेटा ने मूछा को ताव तनायो छे, बाबा थारा बेटा ने मूछा को ताव तनायो छे। लडमण थारो हिंगलो मेंदी खेलर आयो छे। मनड़ा को मेहमान, मनड़ा को मेहमान, सेगा पोढ़े रात जगाओ रे, जवान। जीतो वीर जवान, को काढ़ू रोली लाओ रे, जीतो वीर जवान। को काढ़ू रोली लाओ रे, भारत की संतान। तोरण तोड़ा घोड़ा गाओ रे, जीतो हिंदुस्तान। एक और गीत जो खास करके मैंने उन लोगों के नाम लिखा है जिन लोगों ने गांव की ऐसी स्थिति को देखा है जब औरतें अपने ससुराल की बुराई करती हैं और पीहर की प्रशंसा करती हैं। गया भी यह तकलीफ तो होगी कि कोई नहीं। क्योंकि मैंने भी कई भाभियों को देखा है, उन्हें ससुराल कम पसंद आता है। ये जो गीत है ये ससुराल की प्रशंसा का गीत है और ससुराल की प्रशंसा में कुछ छंद उसने प्रकृति के, कुछ वहां के वातावरण के कहने की कोशिश की है। सुने। पूरब जाता वीरा भोला, रुक तो जाजे माँ की पोला। पूरब जाता वीरा भोला, रुक तो जाजे माँ की पोला। दान्या को दरबार मारे सासरिये, मन क्या की मनवार मारे सासरिये। दान्या को दरबार मारे सासरिये, मन क्या की मनवार मारे सासरिये। आया को सत्कार मारे सासरिये, जाजे वीरा द्वार मारे सासरिये। सासरिये सासरिये। प्रकृति नाती हो सरवर में करना, हंसती गाती दिखे हरण्या। फूटी हो गारा की डलियां, चटकी हो चंपा की फलियां। नाती मलई नदी में करना, हंसती गाती दिखे हरना। फूटी हो गारा की डलियां, चटकी हो बूला की फलियां। तेरा बखरा जल का मोती, ओस कल्या का मुंडा धोती। पूरब सू छूटे पिचकारी, रंग दे बादलियां की क्यारी। गलियां की मनवार मारे सासरिये, दान्या को दरबार मारे सासरिये। दान्या को
जिन लोगों ने गांव देखा है उन्होंने ये भी देखा है कि अपने पति के लिए सिर पर रोटी रखे हुए, सिर पर रोटी की छाग रखे हुए पत्नी जाती है, और किस तरह से जाती है वो एक छंद में कहने की कोशिश की है। खेता जाती दूर जठाण्या, हाथ भर्या को घूंघट ताण्या, माथा पर मक्का की रोटी, लच्छा गुथी लटकती चोटी। खेता जाती दूर जठाण्या, हाथ भर्या को घूंघट ताण्या, माथा पर मक्का की रोटी, लच्छा गुथी लटकती चोटी। ताक दबी पानी की झारी, जल सू भीगी चूनर सारी, घेरदार घाघरियो छोटो, कोरा पर कोटा को गोटो शणगार्यो। ताक दबी पानी की झारी, जल सू भीगी चूनर सारी, घेरदार घाघरियो छोटो, कोरा पे कोटा को गोटो शणगार्यो। शणगार मारे सासरिये, दान्या को दरबार मारे सासरिये, आया को सत्कार मारे सासरिये, जाजे वीरा द्वार मारे सास। जब गांव के नजदीक पहुंचेगा मेरे ससुराल के गांव के, तो वहां एक शहीद का घर है। उस शहीद के घर में जाकर किसी तरह का गम करने की आवश्यकता नहीं है। वहां पहुंचने के बाद तुम्हारा सीना गर्व से फूल जाना चाहिए। ये बात कहने के लिए एक छंद कहा है। राठौड़ा का टाबर टूबर, खेले खेल चूतरिया ऊपर, आंगन में बैठी को रानी, होता हंसी नैन में पानी। राठौड़ा का टाबर टूबर, खेले खेल चूतरिया ऊपर, आंगन में बैठी को रानी, होता हंसी नैन में पानी। रोजे मत तू के आगे, जिसु मन को दुख न जागे, ऊनई धरती की खातर दियो सुहाग, खुशी मन में भर पुज गई बारंबार मारे सासरिये। रोजे मत तू के आगे, जिसु सोयो दुख न जागे, ऊनई धरती की खातिर दियो सुहाग, खुशी मन में भर पुज गई बारंबार मारे सासरिये। दान्या को दरबार मारे सासरिये, पूरब जाता वीरा भोला, रुक तो जाजे माँ की पोला। ए दान्या को दरबार मारे सासरिये, आया को सत्कार मारे सासरिये, जाजे वीरा द्वार मारे सासरिये। सासरिये सासरिये सासरिये। एक अच्छा, मैं सोच रहा था आप बंद करने आए हो। कभी कभी क्या है कि ऐसा हो जाता है, मतलब खास करके जब कवि सम्मेलन होते हैं, जैसे ये घोष साहब क्या है ना, ऐसे एक भाभी जी ने एक पर्ची भेजी, मैं संचालन कर रहा था। मैंने कहा कि अगर भार्गव साहब यहाँ कहीं बैठे हों तो कृपया घर चले जाएं। भार्गव साहब खड़े हुए, जोर से जिन्होंने पर्ची भेजी थी उनकी आवाज आई, बैठ जाओ बैठ जाओ। मैं तो ये देख रही थी आप यहीं बैठे हो कि चले गए। कभी कभी इस तरह की जो दुर्घटनाएं हैं वो हमारे यहाँ कवि सम्मेलनों के दरमियान हो जाती हैं। तो मैंने सोचा कि कहीं ये घोष साहब ये कहने नहीं आए होंगे। हाँ, 4 पंक्तियां सुने, अच्छी पंक्तियां जो मुझे ठीक लगती हैं। सांझ घिर रही है आस पास, कुछ जतन करो, कुछ प्रयास करो। सांझ घिर रही है आस पास, कुछ जतन करो। सूर्य बन गया समय का ग्रास, कुछ जतन करो। सूर्य बन गया समय का ग्रास, कुछ जतन करो। कंठ सूखने लगा है यार, चंद घूंट दो। सांझ घिर रही है आस पास, कुछ जतन करो। सूर्य बन गया समय का ग्रास, कुछ जतन करो। कंठ सूखने लगा है यार, चंद घूंट दो। प्यास बन गई है देवदास, कुछ जतन करो। प्यास बन गई है देवदास, कुछ जतन करो। और चले दिल जलों में दिल के सिलसिले, तो कुछ कहूँ। चले दिल जलों में दिल के सिलसिले, तो कुछ कहूँ।
चमेली के तले चांदनी खिले तो कुछ कहूँ, चमेली के तले चांदनी खिले तो कुछ कहूँ। सिर्फ दो जने हो दूर तलक कोई भी न हो, ऐसा वक्त तुम्हें और हमें मिले तो कुछ कहूँ। ऐसा सिर्फ दो जने हो दूर तलक कोई भी न हो, ऐसा वक्त तुम्हें और हमें मिले तो कुछ कहूँ। ऐसा वक्त तुम्हें और हमें मिले तो कुछ